Hi guys, this is Keshav Malpani and welcome back to yet another session of 12 Minutes to CLAT. Today we are going to discuss about a very important issue that has raised a lot of concerns quite recently because one of our very close neighbors, Sri Lanka, is going through the worst economic crackdown in the history of the country. So today we are going to discuss as to what led to this particular economic collapse in this particular country and what are the opportunities that it brings for India as its neighbor as well. Right. So firstly, it's very important to understand that after the COVID-19 pandemic, a lot of countries face a lot of economic issues, including India. Some of the economies are on the right track in order to recover from that economic issues. India is, as we can see, is on a right track right now. However, Sri Lanka could not ever come out of it. Now, let me help you understand as to what reasons led to this kind of a situation where Sri Lanka at this point in time is in debt of $51 billion. Okay, and this is not just internal debt, this is external debt only. Okay, so if you add the amount of debt it's under, it's more than $51 billion at this point in time. They've in fact announced that they're going to default on this particular debt because they have no money to pay back to the lenders. Now a question comes as to what led to a situation, because Sri Lanka, after the 2009 mein jab unka civil war khatam hua tha, they were quite stable generally also. आप देख सकते हो 7-8% की general economic growth वहाँ पर witness की गई थी. However, what happened in 2019 was there were 8 blasts on the Easter day in Sri Lanka in 3 churches and some very high-end hotels there. Now, Sri Lanka की जो economy थी, 10% of its GDP had come from tourism in the recent decade if you look at it. वो tourism एकदम ही खत्म हो गया. Because Sri Lanka का tourism को लोग काफी ज़्यादा dangerous मानने लग गए because of these particular attacks. More than 250 people had died. It included a lot of foreign tourists as well. Again, उसके बाद में COVID-19 pandemic आया. Entire world was under lockdown. People started coming even lesser to Sri Lanka now for their, you could say, tourism and so on. And you आपने ये देखा होगा कि when COVID-19 pandemic was going on, a lot of people lost their jobs as well. तो जो बाहर countries में जो Sri Lanka के लोग रहते थे, वो लोग obviously Sri Lanka में पैसे भेजते थे to their dependents, to their parents, relatives and so on. वो सारे पैसों को हम नॉर्मल भाषा में बोलते हैं रेमिटेंसेस. तो रेमिटेंसेस का क्या फायदा होता है कि अगर मान लो आज मैं यूएस में काम कर रहा हूँ एंड आई बिलोंग टू श्रीलंका, तो मैं यूएस से डॉलर्स भेजूंगा श्रीलंका में, राइट, जो कि बाद में ऑब्वियसली उसको कन्वर्ट किया जा सकता है जो भी श्रीलंका की करेंसी है श्रीलंका रुपया में. लेकिन एक बार आई विल डेफिनेटली सेंड माय पर्टिकुलर यू कुड से करेंसी जो मैं उसमें कमा रहा हूँ. नाउ इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड हियर इज कि जहां पर लोगों की बहुत ज्यादा जॉब चली गई, पीपल वर नॉट एबल टू सेंड दैट मनी. इस वजह से जो एक्सटर्नल जो डेट है, श्रीलंका डिड नॉट हैव मनी एट ऑल टू पे बैक दैट डेट बिकॉज उनके पास जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं, टूरिज्म कम होने की वजह से, कोविड-19 पैंडेमिक और रेमिटेंसेस कम होने की वजह से बहुत ही ज्यादा कम हो गए. सो 29 अटैक ने इसको स्टार्ट किया और फिर कोविड-19 पैंडेमिक ने इसको एक्सेलरेट किया. अभी आपने थोड़े टाइम पहले देखा होगा दैट श्रीलंका डिड नॉट ओनली हैव दिस इकोनॉमिक प्रॉब्लम, दे ऑल्सो वर अंडर अ फूड इमरजेंसी. नाउ व्हाई डिड दैट हैपन? 2021 में समवेयर अराउंड अप्रैल में वहां के जो प्रेसिडेंट थे मिस्टर गोटाबाया राजपक्सा, उन्होंने ये डिसीजन लिया दैट श्रीलंका फ्रॉम नाउ ऑन इज गोइंग टू बैन इंपोर्ट्स ऑफ ऑल द केमिकल फर्टिलाइजर्स एंड पेस्टिसाइड्स, और हमारी कंट्री में जितनी भी क्रॉप्स उगेंगी, दोज क्रॉप्स आर ओनली गोइंग टू बी ऑर्गेनिक क्रॉप्स. अब इसका प्रॉब्लम ये है, वी अंडरस्टैंड कि ऑर्गेनिक की तरफ मूव होना इज अ नीड ऑफ द आवर, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, बट यू कांट डू इट ओवरनाइट, राइट. आपको कुछ टाइम देना पड़ेगा फ्रॉम डूइंग दैट शिफ्ट. इस वजह से क्या हुआ, मोर देन 90% ऑफ द क्रॉप इन श्रीलंका गॉट वेस्टेड बिकॉज वो उस क्रॉप्स को उगा ही नहीं पाए. मोर देन 90% ऑफ द क्रॉप्स वर यूजिंग सम काइंड ऑफ केमिकल पेस्टिसाइड्स जिसको बैन कर दिया गया कंट्री में. नाउ एकदम से वहां पर क्या हुआ कि फूड की सप्लाई बहुत ही कम हो गई और डिमांड टू इज एवर इंक्रीजिंग फॉर फूड इन कंट्रीज जहां पर पॉपुलेशन बढ़ती रहती है. तो वहां पर पीपल स्टार्टेड रनिंग शॉर्ट ऑफ फूड, हर चीज बहुत ही ज्यादा महंगी हो गई एंड ऑब्वियसली दिस लेड टू अ फूड इमरजेंसी. तो इस टाइप की जो लॉज है ना, ये कई सारी कंट्रीज में आएगी, वी वांट टू मूव टुवर्ड्स ऑर्गेनिक. जैसे भूटान में भी ये लॉ आया था 2008 में, जब भी उन्होंने कहा था कि बाय 2020 वी विल मूव 100% टुवर्ड्स ऑर्गेनिक. सो दे गेव देमसेल्व्स अ बफर ऑफ 12-13 इयर्स टू बी एबल टू हैव अ स्मूथ ट्रांजिशन टुवर्ड्स ऑर्गेनिक, व्हेयर श्रीलंका डिड नॉट थिंक इट थ्रू एंड इट लेड टू अ फूड इमरजेंसी अलॉन्ग विद एन इकोनॉमिक यू कुड से इमरजेंसी अगेन. Other than that, you could say a large part of Sri Lanka's tea and various other crops were actually exported to Russia. Now, after the Russia-Ukraine war started, wo sare exports bhi band ho gaye. To wahan se bhi jo foreign, you could say, exchange aana chahiye tha,
वो भी नहीं आ पाया, तो श्रीलंका इतनी ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम में फंस गया कि एक के बाद एक प्रॉब्लम उसके लिए बढ़ती गई एंड लेड टू यू कुड से सीरीज ऑफ डेट दैट यू नो इट काइंड ऑफ एक्युमुलेटेड ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। और वहां पर जो 2020 में इलेक्शंस हुए थे उसके बाद में टू ब्रदर्स आर राइट नाउ द प्रेसिडेंट एंड द प्राइम मिनिस्टर ऑफ श्रीलंका। द प्रेसिडेंट इज मिस्टर गोटाबाया राजपक्षा वेयर एज द प्राइम मिनिस्टर इज मिस्टर महिंदा राजपक्षा। ऐसा माना जा रहा है कि जो वहां पर रूलिंग पार्टी थी और बाकी भी जो लोग थे they had spent a lot of money unnecessarily to provide, you could say कि हम tax free कर देंगे बहुत सारी चीजें and lot of things, तो सरकार का revenue कम से कम ही होता गया just because of their political motives as well. That's why people are asking for these kind of, you could say resignation from these people, because it is these kind of tactics that has led to country in this worst economic downturn ever witnessed in their history. Now let's understand as to what opportunities does this particular problem bring for India. So, आपने ये देखा होगा कि चाइना क्या कर रहा है। चाइना इज ट्राइंग टू एक्चुअली कवर इंडिया फ्रॉम ऑल दी साइड्स। ठीक है, वो चारों तरफ जो इंडिया की जो नेबरिंग कंट्रीज, यू कैन टेक पाकिस्तान, यू कैन टेक म्यांमार, यू कैन टेक नेपाल, श्रीलंका एज वेल, दीज आर सर्टेन कंट्रीज जो इंडिया के अलग अलग साइड्स पर है, वो उनसे दोस्ती करने की कोशिश कर रहा है। दिस इज कॉल्ड चाइना स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स थ्योरी। स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स का क्या मतलब है कि वो हर तरफ एक एक अपना पार्टनर रखेगा तो के ताकि वो इंडिया पर अपना जो डोमिनेंस है उसको एक्सर्ट कर सके। Now this is quite problematic for India, but अभी जो श्रीलंका में जो downturn हुआ है, that gives India a very good opportunity to help Sri Lanka in this particular issue and have better closer ties with Sri Lanka so that China के dominance को भी कम किया जाए। आपको पता होगा 2019 में China ने Sri Lanka को पहले काफी $1.1 billion का debt दे रखा था। वो $1.1 billion का debt obviously Sri Lanka could not pay। जब वो Sri Lanka नहीं pay कर पाया तो चाइना टुक ओवर देर हम्बन टोटा पोर्ट, विच वॉज अ वेरी स्ट्रेटेजिक पोर्ट फॉर यू कुड से लॉट ऑफ ट्रेड एक्टिविटीज एंड वेरियस अदर एक्टिविटीज फॉर 99 years लीज। ठीक है, एंड इसकी वजह से आप कह सकते हो कि एक तरह से चाइना का जो जनरल मॉडल होता है ना, यहाँ से रिफ्लेक्ट होता है कि चाइना ट्राइज टू गिव अ लॉट ऑफ डेट टू दीज कंट्रीज जो सॉरी लोअर इनकम कंट्रीज है। जब चाइना को पता होता है दैट दीज कंट्रीज आर नॉट गोइंग टू पे बैक दोज डेट्स, और फिर चाइना उन कंट्रीज में जो मेजर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स होते हैं उनको अपने अंडर कर लेता है। So, Hamban Tota is a prime example of that. Whereas, अगर आप इंडिया की जनरल अप्रोच देखोगे तो इंडिया हैज हेल्प्ड श्रीलंका बाय प्रोवाइडिंग देम $500 million का फ्यूल बिकॉज दे आर रनिंग विद फ्यू शॉर्टेजेस वेल ऑन क्रेडिट लाइंस। ठीक है, हमने उनसे हाथों हाथ पैसा नहीं मांगा है। वी हैव ऑल्सो प्रोवाइडेड देम $1 billion ऑफ असिस्टेंस फॉर प्रोवाइडिंग यू कुड से एसेंशियल मेडिसिन, एसेंशियल प्रोडक्ट्स एंड सो ऑन, जो एसेंशियल फूड है वहां के लिए, इन ऑर्डर टू प्रोक्योर दैट इज वेल। हमने कई सारे करेंसी स्वॉप अग्रीमेंट्स भी किए हैं ताकि उनके पास इंडिया की काफी सारी करेंसी जा पाए, सो दैट देर एबल टू बाय फूड, देर एबल टू इम्पोर्ट फूड फ्रॉम इंडिया एंड अदर थिंग्स दैट दे रिक्वायर फॉर देयर कंट्री। सो इंडिया इज डेफिनेटली ट्राइंग टू डू इट्स लेवल बेस्ट। आई वुड लाइक टू नो योर ओपिनियन ऑन वॉट दिस पर्टिकुलर सिचुएशन एंटेल्स फॉर इंडिया। आई थिंक यू गाइज वुड नो दैट आई बीन टीचिंग ऑन अनअकैडमी एज वेल। यू कैन फॉलो माई सेशंस देयर एज वेल अगर आपको मेरा पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है। आई टेक फुल क्लासेस देयर विद अ लॉट ऑफ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लाइक दिस इज ऑल द फैक्ट्स एंड सिनेरियोस। उसके अलावा यू कैन ऑल्सो टेक अ सब्सक्रिप्शन ऑन अनअकैडमी। यू कैन गेट अ 10% डिस्काउंट यूजिंग माई कोड मालपानी और केशव लाइव ऑन एनी सब्सक्रिप्शन ऑन अकेडमी। आई बी वेरी हैप्पी टू गाइड यू इन दोस प्लस एन आइकॉनिक क्लासेस एज वेल। सो दैट्स इट अबाउट द सेशन फ्रॉम माय साइड। इफ यू लाइक आवर सेशंस प्लीज सब्सक्राइब टू आवर चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन एंड डोंट मिस एनी अपडेट्स फ्रॉम अस। कीप लाइकिंग, कीप फॉलोइंग अस लाइक दिस। थैंक यू सो मच।